Hello students, this is 1.81 prism 1 of mass m1 and with angle alpha. Rest on a horizontal surface, bar 2 of mass m2 is placed on the prism. Assuming the friction to be negligible, find the acceleration of the prism. Now find the acceleration of the prism. Is case mein ground ya dono blocks ke beech mein friction absent. So ek bar clear kare ki kis tarike se ye system move karega, kaisa motion karega. यहाँ पर एक बात और ध्यान रखने की जरूरत है कि आप अपने ऑब्जर्वर को किसी भी फ्रेम पर प्लेस करके प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं, बट अगर हम अपने ऑब्जर्वर को इस प्रिज्म के ऊपर प्लेस करके इस प्रॉब्लम पर मतलब बार के लिए इक्वेशन जनरेट करें तो कैसी पिक्चर बनेगी. देखिए, प्रिज्म 1 ऑफ मास m1 एंड विद एंगल अल्फा रेस्ट ऑन द हॉरिजॉन्टल सरफेस, बार 2 ऑफ मास m2 is on the prism. Assuming the friction to be negligible, find the acceleration of the prism. Find the acceleration of the prism. Let the acceleration of the prism as seen from ground frame is A. So if we place an observer in the prism, then on behalf of this observer, the forces on this bar will be mg, its weight. It is m2g in this problem, like bar 2 of mass m2 is here, it is m2g. So according to the problem, it is m2g. Reaction by the floor is n. Reaction by the floor is n. And since friction is absent, so there is no need to take care. M2g, normal reaction. And due to this observer, one pseudo will be there. That is m2 into A. This is pseudo force. So these are the forces on this bar as seen by this one. अब एक बात और समझे कि अगर ये ऑब्जर्वर से पूछा जाए कि ये बार का मोशन किस तरीके से एनालाइज कर रहा है, तो इसके अकॉर्डिंगली ये बार इस प्रिज्म के प्लेन पे मूव कर रहा है. तो जैसा मैंने पिछली प्रॉब्लम में बताया था कि अगर कोई बॉडी रेस्ट में है, तो हमने क्लियर किया था कि अलोंग और परपेंडिकुलर टू प्लेन के अलावा हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डायरेक्शन में भी प्रॉब्लम सॉल्व की जा सकती है, क्योंकि इक्विलिब्रियम कंडीशन मेंटेन है. बट इन दिस प्रॉब्लम बार इज मूविंग अलोंग द इंक्लाइन. So definitely if observer is here, then we should divide the components of all the forces along and perpendicular to incline. So component of m2g along and perpendicular to incline on in terms of angle alpha is m2g cos alpha in this direction and m2g sin alpha along incline. Similarly, the component of second force, this is m2a, will be m2a along n and m2a along incline. Since angle, this angle is alpha, so this will be alpha definitely. This is alpha, so m2a will make a cos alpha component along this direction and m2a sine alpha along this direction. So these are the component of accelerations as seen by this observer. So for its motion equations of its motion will be m2a cos alpha plus m2g sin alpha. These two are the forces along the motion, and on the basis of this motion, let the acceleration of this bar as seen by this observer along the incline is a1. So this equation will be m2a, and for perpendicular direction equation will be n plus m2a sin alpha is m2g cos alpha. Lekin jaisa hum jante hain ki bina friction ke n ki equation banana useless hai, तो वो इक्वेशन मैं यहाँ पर नहीं बना रहा हूँ. लेकिन अगर इक्वेशन बनाएंगे तो n plus m2a sin alpha will be equal to m2g cos alpha. So this is the required equation, first equation. अब मान लीजिए कि हमारा ऑब्जर्वर ग्राउंड फ्रेम पर प्लेस्ड है और वो इस वेज के मोशन को कंसिडर कर रहा है, इस प्रिज्म के मोशन को कंसिडर कर रहा है, तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से इस प्रिज्म की इक्वेशन क्या बनेगी, आइए देखते हैं. इस प्रिज्म पर लगने वाले फोर्सेज को एनालाइज करते हैं. प्रिज्म पर फोर्सेस होंगे एक m1g प्रिज्म का वेट, नॉर्मल रिएक्शन बाय द फ्लो दैट इज r, एंड वन इज रिएक्शन ऑफ द n व्हिच द प्रिज्म विल गिव टू द बार. सो इट्स कंपोनेंट अलोंग द इंक्लाइन एंड परपेंडिकुलर टू इंक्लाइन विल बी अल्फा. दिस इज अल्फा, सो दिस विल आल्सो बी अल्फा. n cos अल्फा इन डाउनवर्ड डायरेक्शन एंड n sin अल्फा विल बी इन अपवर्ड डायरेक्शन, क्योंकि ये एंगल अगर अल्फा है तो ये भी अल्फा होगा और ये प्रिज्म ए एक्सेलरेशन से राइटवर्ड मोशन कर रहा है. तो अगर ये बात एनालाइज की जाए कि ये राइटवर्ड मोशन किस फोर्स के वजह से कर रहा है, देन दैट फोर्स इज एन साइन अल्फा क्लियरली फ्रॉम द पिक्चर. द रिजल्टेंट आर द रिएक्शन बाय द फ्लोर विल बी द सम ऑफ दीस टू. लेकिन बिना फ्रिक्शन के, जैसा मैं आपको बता रहा हूं कि इस इक्वेशन को बनाना यूजलेस है,
अगर इक्वेशन बनती है तो आर बराबर एन कॉस अल्फा प्लस एम वन जी बनेगा, बट इट इज नॉट इम्पोर्टेंट इन दिस प्रॉब्लम. एंड द सेकेंड इक्वेशन विल बी एन साइन अल्फा, एन साइन अल्फा इक्वल टू एम वन ए. दिस इज द सेकेंड रिक्वायर्ड इक्वेशन ऑफ द प्रॉब्लम. बट यहाँ एक नई चीज देखने को मिली है, चूंकि एन का एक कंपोनेंट रिक्वायर्ड बॉडी के मोशन के लिए, प्रिज्म के मोशन के लिए, तो हमें एन पर जो इक्वेशन बनती है उसे बनाना होगा. वो इक्वेशन होगी एन प्लस एम टू ए साइन अल्फा इक्वल टू एम टू जी कॉस अल्फा. दिस इज द थर्ड इक्वेशन फॉर दिस प्रॉब्लम. पहले एन के इक्वेशन को मैंने लीव किया था क्योंकि फ्रैक्शन नहीं था, लेकिन इस इक्वेशन की डिमांड के हिसाब से आप ये बात दिखती है प्रॉब्लम में कि आपको ये इक्वेशन बनानी पड़ेगी. अब सबसे पहले हमें इस n की वैल्यू को पुट करके n को रिमूव कर देते हैं. सो n इज m1a बाय sin अल्फा. सो पुट द वैल्यू ऑफ n, इट इज m1a बाय sin अल्फा प्लस m2a sin अल्फा इज इक्वल टू m2g cos अल्फा. सो दिस इज द इक्वेशन नंबर 3. बाय प्लेसिंग द वैल्यू ऑफ n फ्रॉम सेकंड टू थर्ड, a के टर्म में एक इक्वेशन ये है और एक इक्वेशन ये है a1 के टर्म में, लेकिन हमें a कैलकुलेट करना है. तो मेरी थिंकिंग के हिसाब से केवल यही इक्वेशन सफिशियंट है इस प्रॉब्लम को फाइनलाइज करने के लिए. बाय दिस थर्ड इक्वेशन ए विल बी इक्वल टू एम टू जी कॉस अल्फा डिवाइडेड बाय एम वन ओवर साइन अल्फा प्लस एम टू साइन. सो द वैल्यू ऑफ ए इज एम टू जी कॉस अल्फा डिवाइडेड बाय एम वन प्लस एम टू साइन स्क्वायर by sin alpha can be taken in numerator. So this is the acceleration of this prism in this problem. Agar a1 ko calculate karna hota ki is observer ke liye ye bar kis acceleration se downward slip kar raha hai, to hum is formula se a1 bhi calculate kar sakte hain a ki value put karke. To ek baat dhyan rakhe, is problem mein do teen problem create ho sakti hai. The first problem is as given in the problem, it has acceleration of the prism as seen by ground observer. Second is acceleration of that bar along the incline as seen by the observer placed on the prism. And third problem is the acceleration of bar as seen by ground observer. So third problem pe bhi query kar lete hain halki si ki agar is bar ka acceleration ground observer ke view se calculate karne ko bola hota to hame iske is a1 acceleration aur is a acceleration ka resultant calculate karna hota. Usko calculate karne ke kai tarike ho sakte hain by resultant formula, or you can also make the component of a1 in vertical and horizontal direction. तो नेट हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेशन हो जाएगा a माइनस a1 का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट और वर्टिकल a1 का दूसरा कंपोनेंट, फिर उसके बीच में पाइथागोरियन समेशन करके रिजल्ट निकाल सकते. तो डिफरेंट तरीके से प्रॉब्लम पुट की जा सकती है. हर पॉइंट ऑफ व्यू को समझें, ऑब्जर्वर को अलग अलग फ्रेम पर खड़ा करके इस क्वेश्चन का आंसर निकालने की कोशिश करें. थैंक यू.